काश अफ्रीकन सवाना के इस कॉकरोच को यह पता होता। एक एमरल्ड वॉस्प इसे ड्रग देकर अपने तहखाने में बंदी बनाना चाहता है। वॉस्प इसके शरीर में जो जहर झोंकेगा उससे कॉकरोच की आजाद होने की इच्छा ही खत्म हो जाएगी। अब जो भी हो, ये कॉकरोच यहां से भागने वाला नहीं है। वॉस्प इसे अपनी मांद में खींचकर ही दम लेगा। फिर ये इसके शरीर में एक अंडा देता है और फिर बिल में दाखिल होने वाली जगह को पत्थरों और लकड़ी से बंद कर देता है। इसके पीछे वजह है कॉकरोच को ज्यादा से ज्यादा समय जिंदा रखना ताकि इसके अंग ताजा बने रहें। वॉस्प का बच्चा कॉकरोच के शरीर में पलते हुए उसे खाता जाएगा। बड़ा होने पर वो मर चुके कॉकरोच से बाहर आ जाएगा।